भैया सिटी हॉस्पिटल बैठो। मजा आने वाला है भाई का गठरी। रुको जरा, सबर करो। अरे भैया आपका सामान नीचे गिर गया। इसकी माँ का अरे यार तुम कहाँ रखे हो बोरे में? अरे वो कुछ नहीं भैया, बकरी है। साला बकरी को बोरे में कौन रखता है? अरे साले ये क्या था बे? साला तू मुझे शकल से चोर लग रहा है। रुक अभी फोन करता हूँ पुलिस को। बाप रे।